भाई यार ये वाले जूते देखो 450 के जूते हैं, मस्त बेस्ट क्वालिटी। अरे यार ये क्या दिखा रहे हो गिरी हुई क्वालिटी, बिल्कुल कोई अच्छे से महंगे से दिखाओ, लमसम 1500-2000 रुपए के ये हटाओ। अरे सॉरी भाई, मैंने आपको पहचाना नहीं, आप बड़े आदमी हुए यार, तो मैं अच्छा जूता दिखाता हूँ, बहुत ही अच्छा जूता दिखाऊंगा, बेस्ट क्वालिटी का है यार। ये लो बेंजो का जूता है, बहुत मस्त जूता है, बेस्ट क्वालिटी है, 1850 रुपए का जूता है, देखिए एक बार। हाँ ये अच्छा लग रहा है भाई, ये देख। मेरे नहीं समझ में आया, रख दो भाई चलते हैं। भैया एक बार पहन के तो देखो यार, बहुत ही अच्छा क्वालिटी, देखो पहन के। उसमें पहनने वाली क्या बात, मेरे समझ में ही नहीं आ रहा बिल्कुल। अरे भैया इतना कह रहे तो पहन के देख लो। भैया इन्हें पहनाओ यार, अपने आप पहनाओ। रहने दे अरे दे ज्यादा मत निकल। पहनने को मुझे नहीं, जूता 2500 वाला चाहिए, बोलता है वो वाला। होता ना। अरे यार क्यों इज्जत का फायदा करना है? कम से कम एक कलर की तो अपन नहीं पहन लेता। क्या यार हमेशा बेइज्जती कराता रहता है, उससे कम ये तो बता देता मोजा नहीं पहन रखा है, मोजा में दिखा देता। मालिक क्या करूं इनका? करेगा क्या, एक जोड़ी पन्नी दे इनको और निकाल यहाँ से।